मैंने यार जुकाम होया रुमाल नहीं है कोल साफ करना मैं रुमाल देना नहीं टी शर्ट ना करना और रुमाल गंदा होना तेरा माड़ा जिहा करा माड़ा जिहा करना भरावा रुमाल सही है ले माड़ा जिहा करना चल ऐ कर रुमाल तो बिना कर लेंदे क्या रुमाल फड़ना गल तो सुन ना भरा कुछ नहीं हुंदा माड़ा जिहा करना बड़ा तेज है नहीं करन देना रुमाल है नहीं करन देना फिर